नमस्कार, स्वागत है आप सभी का यो स्मार्ट न्यूज़ चैनल में। और इस वक्त की एक बड़ी घटना जो निकल कर आ रही है मुंबई के गोवंडी स्टेशन से। बता दें आपको, पिछले 2 दिनों से लगातार ये दूसरी बार है जब लोकल ट्रेन सेवाएं ठप हुई है। कल आपने देखा सीएसटी स्टेशन पर जो एक ट्रेन है वो चढ़ गई थी पटरी पर, और आज गोवंडी स्टेशन के पास ट्रैक जो है फ्रैक्चर हो गया है। जी हाँ, देख सकते हैं स्क्रीन पर कुछ लोग जो है पैदल ही चलने लगे थे प्लेटफॉर्म तक, क्योंकि जब फ्रैक्चर हो गया था लोकल ट्रेन सेवाएं पूरी तरह से ठप हो गई थी। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। तो इसका रिपेयरिंग का काम फिलहाल किया जा रहा है, और एक बार फिर से सेंट्रल रेलवे पर काफ़ी ज़्यादा लोगों की जो है भीड़ जमा हो चुकी है, क्योंकि लोकल ट्रेन सेवाएं अगर कुछ मिनटों के लिए ही बाधित हो जाए तो आप समझ सकते हैं हज़ारों की भीड़ स्टेशनों पर हो जाती है। यहाँ तो फिलहाल ट्रेन का जो ट्रैक है वो फ्रैक्चर हो चुका है, और इसकी रिपेयरिंग में कम से कम 1 से सवा घंटा जाने की जो है संभावना बताई जा रही है। तो आज के लिए इतना ही। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा दोस्तों।